हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एंड्रॉयड कटर चैनल पर। अगर आप किसी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन यानी कि मीटिंग एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, अगर आपको वॉइस में दिक्कत जा रही है यानी कि आपका जो वॉइस होता है वो होस्ट को सुनाई नहीं दे रहा है, या फिर होस्ट का जो वॉइस होता है वो आपको नहीं सुनाई दे रहा है, अगर आपने सब कुछ ट्राई कर लिया है दोस्तों फिर भी यह प्रॉब्लम आपसे सॉल्व नहीं हो रही है, तो उसका फाइनल सोल्यूशन आज मेरे पास है। आपको मैं दिखाऊंगा। आपको सिंपली क्या करना है दोस्तों, अपनी मोबाइल की सेटिंग पर जाना है। उसके बाद आपको अबाउट फ़ोन का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपको सिस्टम अपडेट का ऑप्शन दिखाएगा, वहाँ पर एक बार क्लिक कर लेना है। उसके बाद अगर आपके मोबाइल को सिस्टम अपडेट अवेलेबल होंगी तो आपको उसकी वो साइज़ दिखाएगा, या आपको साइज़ देख लेना है। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, डाउनलोड और इंस्टॉल पर क्लिक कर लेना है। लेकिन ध्यान रहे आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो 50% के ऊपर होनी चाहिए, ताकि ये डाउनलोड होते समय मोबाइल आपका स्विच ऑफ ना हो पाए। तो इसको डाउनलोड कर लेना है दोस्तों। उसके बाद आपको रिबूट का ऑप्शन दिखाएगा, वहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपका मोबाइल पावर ऑन हो जाएगा। उसके बाद फिर से आपको एक बार सेटिंग पर जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। ऐप्स पर क्लिक करते ही आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। मैनेज ऐप्स पर क्लिक करते ही आपको आपके जो सारे एप्लीकेशन दिखाएगा, लेकिन आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन है जैसे कि जूम है, गूगल मीट है, वेबएक्स है, स्लैक है, स्काइपी है, या फिर सिंपली वो व्हाट्सअप भी हो सकता है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन दिखाएगा, जैसे कि यहाँ पर ये ऑप्शन बंद दिखा रहा है, तो आपको सिंपली इस ऑप्शन को ऑन कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये सिंपली आपको सैंपल के लिए दिखाने के लिए ऑन किया है। ये ऑन करते ही आपका जो मीटिंग एप्लीकेशन है उसमें उसका जो वॉइस है वो आपको सुनाई देगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो तक अगर आपने वीडियो देख लिया है दोस्तों और आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों, तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।